आज हम बनाने जा रहे हैं कप केक पार्ले जी के बिस्किट से। इसके लिए चाहिए पार्ले जी के बिस्किट, जिससे हमने पीस कर पाउडर बना लिया है। ये चीनी है, इसे पीस लिया है। बोर्नवीटा है, रिफाइंड है। 1/4 स्पून मीठा सोडा है। आधा कप से लेकर पौना कप तक दूध है। जितना रिक्वायरमेंट होगी उतना डालेंगे। सबसे पहले हम इसके लिए बाउल लेंगे। इसमें पार्ले जी का जो पिसा हुआ तैयार किया है वो डालेंगे। मटेरियल बेकिंग सोडा, 1 चम्मच चीनी, 1 चम्मच बोर्नवीटा, दूध, 1 चम्मच रिफाइंड। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दूध अब जब डालेंगे तब हमें आइडिया लग जाएगा कि हमें कितना चाहिए। दूध हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे। ये देखिए, इस तरह से इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। घोल को ना ज़्यादा गाढ़ा रखना है, ना ज़्यादा पतला। ये देखिए, ये कप है, इसमें हमने रिफाइंड लगा लिया है। इसमें ये सारा मटेरियल डाल देंगे। इसे अच्छे से टैप कर लेंगे ताकि एयरेशन इसमें से एयर निकल जाए। इसके बाद इसे हम 2 मिनट माइक्रोवेव कर लेंगे।